హలో ఫ్రెండ్స్, వెల్కమ్ టు మై ఛానల్. ఈరోజు నేను హయ్యర్ రెఫ్రిజిరేటర్ యొక్క రివ్యూ చేస్తున్నానండి. రీసెంట్గా మేము మిర్రర్ ఫినిష్ హయ్యర్ రెఫ్రిజిరేటర్ తీసుకున్నామండి. ఇది 276 లీటర్స్ అండ్ నాకైతే చాలా బాగా నచ్చింది. ఇందులో ఒకటి వచ్చేసి జుక్నామత్ అండ్ సెకండ్ వన్ వచ్చేసి మిర్రర్ ఫినిష్ అండి. ఈ రెండు అయితే చాలా బాగున్నాయి. ఫ్రిడ్జ్కి అయితే మేము 200% సాటిస్ఫైడ్ అండి. సో ఇందులో నేను ఫస్ట్ వాళ్ళ కుందన్ ఎలక్ట్రానిక్స్ బెంగళూరులో తీసుకున్నాను. ఫస్ట్ వాళ్ళ దగ్గర ఉన్న ఫ్రిడ్జెస్ అన్నీ నేను వరుసగా చూపిస్తున్నాను అండ్ ఆఫ్టర్ దట్ మేము తీసుకున్న ఫ్రిడ్జ్ అండ్ హయ్యర్ కంపెనీ పర్సన్ డెమో కూడా నేను ఇందులో చూపిస్తున్నానండి. వీడియో మొత్తం స్కిప్ చేయకుండా చూడండి. ఎవరైనా కూడా ఫ్రిడ్జ్ కోసం చూస్తున్నారు అంటే హయ్యర్ ఈజ్ ద బెస్ట్ అండి. థ్యాంక్ యూ సో మచ్ ఫర్ వాచింగ్. ప్లీజ్ లైక్, షేర్ అండ్ సబ్స్క్రైబ్. థ్యాంక్ యూ. ఎవరైనా ఫ్రిడ్జ్ కోసం చూసినట్లయితే వితౌట్ ఎనీ డౌట్ మీరు హయ్యర్కి వెళ్ళొచ్చండి. జుక్నామత్ ఈస్ ద బెస్ట్ ఆప్షన్ అండ్ స్టార్టింగ్లోని మిగతా ఫ్రిడ్జెస్కి హయ్యర్కి డిఫరెన్సెస్ చెప్తున్నారండి. తర్వాత మిగతా వీడియో మీరు చెక్ చేయండి. థ్యాంక్ యూ. And this only 5-in-1 convertible. 5-in-1 convertible, you can convert only this portion only. Okay. Freezer portion only you can convert. This also and in the Samsung also. Temperature setting also is there. This also same. Okay. You can convert this portion only. This portion as it is fridge. Okay. In that you can convert anyone. Okay. Both also you can convert. Both also you can use. फ्रीजर जैसा फ्रिज जैसा ऐसा ही रहता. ये दोनों से ये होम अलोन मोड में आप एक ही रहता घर में. उस टाइम का आपको फ्रीज़र नहीं चाहिए, खाली फ्रिज चाहिए तो फ्रिज ये प्लेस खाली ऑन करके ये पोर्शन ऑफ कर सकता है. ऐसा है. और एक फ्रीज़र मोड बोले तो खाली ये पोर्शन ऑन होता है. Okay. ये पोर्शन फ्रीज़र पोर्शन ऑन होता है. ये पूरा ऐसा ही ऑफ कर सकता है. Okay. ये मोड में ये नहीं चाहिए तो ऑफ कर सकता है. वेकेशन मोड बोले तो ये विंटर सीजन में आए तो ये समर सीजन में हॉलीडे आता है ना, वेकेशन को जाए तो ट्रिप जाए तो वो हम आपके घर में थोड़ा आइटम रहता. वो थोड़ा आइटम के लिए इतना बड़ा फ्रिज ज़रूरत नहीं. इस टाइम आप ये फ्रिज सेक्शन है ना, ये फ्रिज सेक्शन पूरा ऑफ करके ये फ्रीज़र सेक्शन से फ्रिज सेक्शन को कन्वर्ट करके ये थोड़ा मोटा आइटम है तो इसमें रख सकते हैं. ऐसा ऑप्शन है. ये वेजिटेबल मोड बोले तो आपके घर में ज़्यादा वेजिटेबल है, ज़्यादा फ्रूट्स है, डेली यूजेबल थिंग्स हैं, ये आइसक्रीम वो सब नॉन वेज आइटम नहीं रहा तो ये फ्रीज़र नहीं होगा, आपको काम को नहीं आता. वो टाइम आप क्या कर सकते हैं, ये फ्रीज़र से फ्रिज कर सकता. फ्रिज करके इधर क्या आइटम रखता है वो जो आइटम इधर भी रख सकता. Okay. ये कन्वर्ट करने के लिए आपको खाली 50 मिनट चाहिए. और एक सरप्राइज पार्टी मोड बोले तो इसमें फ्रीज़र में आइस क्यूब्स चाहिए आपको. थोड़ा एक आधा घंटे में 1 घंटे के अंदर आइस क्यूब चाहिए. ये सरप्राइज पार्टी मोड इधर सेट किया है तो इधर आपके आइस क्यूब थोड़ा जल्दी होगा. Okay. इधर जल्दी बना सकता है आइस क्यूब्स. ऐसा ऑप्शन है. और एक टर्बो मोड बोले तो ये समर में यूज़ कर सकता हूँ. समर में थोड़ा ज़्यादा कोल्ड चाहिए था ना, ये फ्रीज़र जैसा रहा था. फ्रीज़र टर्बो मोड कन्वर्ट करता. ये रेफ्रिजरेटर सेक्शन है ना, रेफ्रिजरेटर सेक्शन भी चिलर जैसा यूज़ कर सकता है. Okay. और एक हाफ मोड समर मोड में ये उल्टा कर सकता. तो फ्रीज़र को फ्रिज कर सकता, फ्रिज को फ्रीज़र कर सकता. ऐसा उल्टा. क्यों बोले तो समर सीजन में ज़्यादा फ्रीजिंग आइटम ज़्यादा यूज़ करता है ना, वो टाइम फ्रीज़र ज़्यादा चाहिए आपको. ये पूरा फ्रीज़र होता है. फ्रिज कम चाहिए तो ये थोड़ा कम है. ऐसे कर सकता. और एक 2020 ईयर का मॉडल है. 3 स्टार रेटिंग. पावर कंजम्पशन भी कम है. 184 यूनिट्स पर ईयर पावर कंजम्पशन है.
ये झुकना मत बोले तो बेंड करने की ज़रूरत नहीं इधर। ओके इधर वेजिटेबल बॉक्स है, फ्रूट बॉक्स है। ये नॉर्मल फ्रीज़र में क्या होता, ऐसा फ्रिज में ये वेजिटेबल बॉक्स नीचे रहता, ये बेंड करके वेजिटेबल लेना चाहिए। इसमें क्या होता, डायरेक्ट ओके 0% बेंडिंग, डायरेक्टली यू कैन दिस। ये झुकना मत है। 18 कन्वर्ट बोले थे ना आपको, 5 स्टार परफॉर्मेंस। 5 स्टार परफॉर्मेंस इधर 3 स्टार है। 5 स्टार परफॉर्मेंस कैसा बोले तो ये फ्रीज़र से फ्रिज करता है ना, वो Okay. टाइम 5 स्टार परफॉर्मेंस देता। ओके कैसा बोले तो फ्रीज़र को -डिग्री टेम्परेचर लेता। -डिग्री टेम्परेचर में पावर कंजम्पशन ज़्यादा चाहिए, ओके +डिग्री टेम्परेचर में पावर कंजम्पशन कम चाहिए। इसलिए डिग्री से +डिग्री आए तो 5 स्टार परफॉर्मेंस आता। ट्विन इन्वर्टर टेक्नोलॉजी बोले तो कंप्रेसर को ट्विन इन्वर्टर टेक्नोलॉजी से डिज़ाइन किया। ये फ़ैन मोड, इसमें ये दोनों अलग फ़ैन आता कूल Okay. करने के लिए। दोनों भी ट्विन इन्वर्टर टेक्नोलॉजी में सेट किया। कम का पावर कंजम्पशन लेके ये दोनों कूल करता है, इसलिए ट्विन इन्वर्टर टेक्नोलॉजी 3 स्टार रेटिंग है। पावर कंजम्पशन भी बहुत कम है। 274 लीटर फ्रिज के लिए खाली 184 यूनिट्स पर ईयर पावर कंजम्पशन आता। ये 10 इयर्स वारंटी। ये 10 इयर्स वारंटी बोले तो कंप्रेसर को 10 इयर्स वारंटी आता। पूरा फ्रिज को 1 साल फ्री सर्विस सकता है, कंपनी से ऑथराइज सर्विस है। हालांकि ये टफ एंड ग्लास, रॉयल फिनिशिंग टफ एंड ग्लास आता है। ओके रॉयल फिनिशिंग टफ एंड ग्लास बोलता है। ये टफ एंड ग्लास स्क्रैच प्रूफ है, डेंट प्रूफ, डेंट भी नहीं होता, स्क्रैच भी नहीं होता। देखने के लिए अच्छा है, सब यूज़ कर सकते हैं। थैंक यू